हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अदरक के फ़ायदे के बारे में। अदरक एक आयुर्वेदिक औषधि है। अदरक का उपयोग हज़ारों वर्षों से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जा रहा है। अदरक में हानिकारक बैक्टीरिया, वायरस और अन्य जीवाणुओं को मारने की क्षमता होती है। जिन लोगों को बार-बार संक्रमण रोग या इन्फेक्शन वाली बीमारियां होती हैं, उनके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। सर्दी खांसी को दूर करने में भी अदरक एक महत्वपूर्ण औषधि है। सर्दी होने पर अदरक का काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही न्यूट्रिशनल फैक्ट देखने के लिए। धन्यवाद।